आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल RGH टीवी इंडिया में। इस वीडियो में हम जानेंगे देश भर के मौसम का हाल। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, रोजाना मौसम की जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब करें और किस जिले की मौसम जानकारी आप जानना चाहते हैं हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। चलिए देखते हैं देश भर के मौसम का हाल। यूपी में नहीं थमेगी बारिश, इन इलाकों में अलर्ट, बढ़ेगी ठंड। जानिए कैसा रहेगा राज्य में मौसम। उत्तर प्रदेश के कई जिलों में मंगलवार को भी बारिश हुई। मौसम विभाग की माने तो अगले कुछ दिनों तक राज्य के कई इलाकों में बारिश की संभावना है। IMD द्वारा दी गई जानकारी में बताया गया कि 11 दिसंबर से एक पश्चिमी विक्षोभ के उत्तर पश्चिम भारत को प्रभावित करने की संभावना है। इस वजह से पूरे सप्ताह राज्य में बारिश के कारण ठंड पड़ेगी। मौसम विभाग के अनुसार पश्चिमी विक्षोभ के कारण राजस्थान से लगे इलाकों में बारिश होगी। इसके अलावा पूर्वांचल के अलग अलग जिलों में बारिश होगी। यहाँ गरज के साथ बौछारें पड़ने की संभावना है, लेकिन मध्य यूपी और पश्चिमी यूपी के ज़्यादातर जिलों में मौसम साफ रहेगा। इसके अलावा 24 घंटे के दौरान अधिकतम तापमान 2 से 4 डिग्री सेल्सियस बढ़ने की संभावना है। उसके बाद कोई बड़ा बदलाव नहीं होगा। 3 दिनों तक नहीं बढ़ेगी ठंड। अगले 3 दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में कोई बड़ा बदलाव नहीं होने और उसके बाद धीरे धीरे 2-3 डिग्री सेल्सियस की गिरावट की संभावना IMD द्वारा जताई जा सकती है। बुधवार को राजधानी लखनऊ में बादल छाए रहने की संभावना है, लेकिन बारिश की संभावना नहीं है। यह न्यूनतम तापमान 14 डिग्री और अधिकतम तापमान 27 डिग्री तक रहने की संभावना है। इस सप्ताह के अंत तक तापमान 10 डिग्री तक जा सकता है। वाराणसी में अगले 3 दिनों तक मौसम खराब रहेगा। यहाँ पूरे दिन बादल छाए रहेंगे और बारिश होगी। गुरुवार को तापमान में गिरावट के कारण ठंड बढ़ने की संभावना है। बुधवार को न्यूनतम तापमान 16 डिग्री और अधिकतम तापमान 28 डिग्री रहने की संभावना है। इस सप्ताह के अंत तक तापमान गिरकर 11 डिग्री तक जा सकता है। आगरा, कानपुर और प्रयागराज में बारिश की संभावना नहीं है। यहाँ सुबह के वक्त घना कोहरा छाए रहने की संभावना है। कानपुर में न्यूनतम तापमान 13 डिग्री और अधिकतम तापमान 26 डिग्री तक रहने की संभावना है, जबकि आगरा में ठंड बढ़ेगी। यहाँ न्यूनतम तापमान 12 डिग्री तक जा सकता है। ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद।